आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसे दो पावरफुल और सरल उपाय जिनको करने मात्र से ही आपको पहले दिन से सर्दी और जुकाम में आराम मिलना शुरू हो जाएगा। हमें रेड कलर का जो स्केच पेन है, इस प्रकार से आप कलर को फिल कर देंगे। दोनों ही थंब में आपको कलर को फिल करना है। छोटे बच्चों को अगर सर्दी जुकाम अक्सर हो जाती है तो उनके हाथ में भी इस प्रकार से आप रेड कलर को फिल कर देंगे, पहले दिन से ही आराम मिलना शुरू हो जाएगा।